हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं समीम और आप देख रहे हैं टिकाऊ टीवी। आपका तो दरवाजा हाथ में आ गया। कोई बात नहीं, पकड़ के बैठ जाओ। क्या? दरवाजा। दोस्तों, ये सिंगल डोर फ्रिज है जो कि इसका दरवाज़ा निकल गया है। तो नीचे की जो साइड है आप देख सकते हैं, पानी की वजह से गल गया और जंग लग के बिल्कुल निकल गया और इसके सारे पार्ट्स बाहर आ गए हैं, ये आप देख सकते हैं। तो इसको ठीक करने के लिए हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, इसमें सीट लगानी पड़ेगी और आप देख सकते हैं ये सब निकल गया है, पूरा उखड़ गया है। ठीक है, इन सब को हम बाहर निकाल के और अच्छे से इसमें फ़िटिंग करेंगे।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमारा फ्रिज अब कंप्लीट हो चुका है, इसका डोर कंप्लीट हो चुका है जो बाहर निकल गया था। तो इतना सारा मेहनत करने के बाद ये आप देख सकते हैं हमने कंप्लीट कर दिया है और एमसील वगैरह लगा दिया है। तो इस पर हम और अच्छा से काम कर सकते थे। इस पर रेगमाल सरेस कागज़ मार के बिल्कुल बराबर मिला के और बढ़िया से पेंट भी कर देते, लेकिन वो क्या है ना, जैसे पैसे मिलेगा वैसे काम करेंगे। तो पैसे अगर बचाना है कस्टमर को और काम भी उसका हो जाए, वो कह रहे हैं अगर साल 2 साल मेरा चल जाए तो अच्छी बात है, तो हमने वैसा काम कर दिया। पेंट वेंट तो नहीं मारा हमने। अगर वो पेंट वगैरह के भी पैसे पे करते तो हम इसे भी कर देते और अच्छा दिखने लगता है ये। तो फ़िलहाल हमारा काम कंप्लीट हो गया है, अब ऐसे ही हम इसको कस्टमर के यहाँ छोड़ देंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।